अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट शेख शहबाज, आपको बर्ड्स लवर शेख शहबाज यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ अपना पिपला वाले अनमोल स्लेटी कबूतर उस पेड़ का शौक शेयर करेंगे। ये बहुत से दोस्तों की फरमाइश पे इस बाद आज के पास ना वो स्लेटी कबूतर प्रमोस पड़े हुए जो पिपला वाले अनमोल कबूतर है, तो उनका शौक करवा दें। तो चलते हैं शौक की तरफ। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। ये पिपला वाले ओरिजिनल अनमोल कबूतर स्लेटी, लाजवाब परफॉर्मेंस और अपनी मिसाल आप ये कबूतर माशाल्लाह। ये इस मेल का पर हमने कुछ पीस अंदर से उनके पर काटे होते हैं, जो ब्रीडिंग के बाद जो ना ब्रीडिंग सेक्शन में तंग करते हैं। ये इस मेल का पर, ये इसकी बगल देख लें, ये इसकी टेल, ये अल्हम्दुलिल्लाह। ये देख लें इनके नेल्स, इनकी लेंथ देख लें नेल्स की, इनकी ये नली परे। ये ओरिजिनल अनमोल कबूतर पिपला वाले माशाल्लाह। ये इस मेल का फुल व्यू। अब फ्रेंड, आपके साथ जो इसके साथ ओरिजिनल अनमोल पिपला वाली स्लेटी फीमेल जो अटैच की हुई है उसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ जो अनमोल स्लेटी कबूतर है पिपला वाला उसका शौक शेयर किया गया। अब उसके साथ जो फीमेल हमने स्लेटन अनमोल अटैच की हुई है उसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। ये ओरिजिनल अनमोल पिपला वाले स्लेटी कबूतर। फ्रेंड्स, ये सब आप दोस्तों के प्यार, आप दोस्तों की चाहत में नयाब से नयाब कबूतरों का शौक शेयर किया जाता है। बेमिसाल परवाज इनकी जो है परवाजें बेमिसाल, और इनके रिजल्ट की वापसी लाजवाब। ये इस फीमेल का पार्ट, इसको भी अंदर से दो दो तीन तीन पर काटे हुए। ये इस फीमेल का दूसरा पर, ये इस फीमेल की टेल, इसके भी ये नली परी है। ये इस फीमेल का फुल व्यू। ये ओरिजिनल कबूतर पिपला वाले अनमोल कबूतर। फ्रेंड्स, अब आपके ये साथ ये पेयर इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, ये ओरिजिनल अनमोल पेयर स्लेटी, ये आपके साथ आपके शौक को ज़्यादा जो प्रमोट कराने के लिए इसको आपके साथ शौक शेयर किया जाता है। फ्रेंड्स, ये नयाब से नयाब कबूतर है, इनका शौक आपके साथ शेयर किया जाता है। ये सब आपकी प्यार में, आप सब दोस्तों की चाहत में। फ्रेंड, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने हो शेख शहबाज उसको इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।